नमस्कार साथियों डॉक्टर उमंखरना हमियोपेथिक क्लिनिक में आपका फिर से स्वागत है साथियों एक वीडियो में हमने आपको बताए ऐसा चुग घरेलो नुस्का जो आपके मुहासों को दूर करता है आपके चेरे को साफ करता है आज हम आपको बताएंगे साथियों ऐसा इस्टरनल एप्लिकेशन उपर से लगाए जाने वाला पदार्थ जो आप अपने चेरे पे लगा के अपने चेरे को चमका सकते हैं अपने चेरे को खुबसूरत बना सकते हैं बहुत ही अद्बूत नुस्का है ये आपके चेरे को साफ करने का उपर से लगा के उसको साफ करने का आपको साथियों कुछ बहुत जादा इसके लिए नहीं करना है सिर्फ आपको दो इंड्रीडेंट चाहिए दोनों आपके घर पे हैं बताते हैं आपको वो अद्बुत नुसका जो आपको महेंगे ट्यूप से बचाएगा महेंगे एप्लिकेशन से बचाएगा और उससे बहतर आपको बनाएगा आपको साथियों बहुत छोटा सा काम करना है आपको नीबु का रस लेना है एक बटे आठ बड़ा चम्मच यानि कि आधा नीबु का रस आधे नीबु या एक चोथाई नीबु का रस आपको लेना है बन भोर्त एक चोथाई नीबु का रस लीजेगा उसको आप एक चम्मच शहर में डाल लीजेगा शहर में डालके जब आप डालेंगे तो वो थोड़ा सा थोड़ा सा पतला हो जाएगा पेस्ट उस पेस्ट को आप अपने चेरे पे लगा लिजेगा और इसको आप 20 मिनिट अपने चेरे पे लगा के छो दीजेगा इस बात का ध्यान रखिएगा कि पहले चेरे को अच्छे से धो ले या पेस्ट लगाने से पहले तो आप चेरे पेस्ट को लगा लिजेगा, 20 मिट इसको लगा रहें दीजेगा, यहाद सूख जाएगा और सूखने के बाद आप इसको गुनगुने पानी से धो लिजेगा ऐसा आप एक हफ़ते तक करने पर आपको यह महसूस होगा कि आपके दाने और आपके निशान दोनो जाने लगे और आपकी स्किन बेटर होने लगी आप इस मुश्के को करियेगा, हमको कमेंट पोर्शन में बताईएगा कि आपको इसका इक्स्पिरियंस कैसा लगा और जो है इसमें क्या कमी रही क्या आपको गलत महसूस हुआ यहां हमको पताईएगा आपके मन में कोई क्वरी हो साथियों तो हमारे वाट्साइप नंबर पर आप अपनी क्वरी लिख सकते हैं हम कोशिस करेंगे कि आपकी क्वेश्चिन का लबाब दे सकें आपसे निवेदन करेंगे साथियों कि वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा शेयर कीजिएगा अपने चैनल को आपने सस्क्राइब करा होगा ईनसासिं मैं से सस्क्राइब कराईएगा और बेल आइकन को क्लिक करके सबसे पहले सबसे निया वीडियो आप यूँ ही प्राप्त करते रहेगा आपका साथ यह इतनी देर हमारे साथ रहने साथ देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद है करते है प्राप क geek करते हैं अिर अको देने साथ अक्रप्त करते साथ जह आपका साथ कर दो कर दो कर दो